भी दोस्तों को नमस्कार, आदाब और सत श्री अकाल। दोस्तों, सत्यानाशी के जड़ें आयुर्वेदिक में बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है। महत्वपूर्ण जड़ी बूटी के रूप में सत्यानाशी का पौधा कुछ इस तरह से होता है। सत्यानाशी, ये सभी सत्यानाशी ही हैं। इनके सत्यानाशी के जड़ को त्वचा रोगों में पेस्ट लगाने से घाव जल्दी भर जाते हैं। इसके अर्क का उपयोग दाद, खाज, खुजली और पुराने त्वचा रोगों में किया जाता है। जड़ के काढ़े बनाकर पीने से पुरानी खांसी, कफ, अस्थमा और में आराम मिलता है। यह फेफड़े में जमा बलगम को साफ करने में मदद करता है। जड़ का पेस्ट सूजन और गठिया में प्रभावी होता है। यह पीलिया और लीवर की समस्या में भी फायदेमंद है। पर यह एक विषैला पौधा भी हो सकता है, इसलिए कोई भी चिकित्सा संबंधी सलाह अवश्य लें प्रयोग करने से पहले। इस तरह के पौधे होते हैं सत्यानाशी का। थैंक यू फॉर वाचिंग वीडियो। दोस्तों, वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ फॉलो, लाइक और शेयर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग वीडियो।